अबे ओए, पता है मुझे एडिट्यूड्स का रानी संस्कार तो ना है, बेसंस्कारी हूँ। किसी से बात करना ना आती है, जरूरत क्या है इसकी, जिसका भी इज्जत की धज्जियाँ उड़ाती हूँ, वो कौन सा शर्म वाला है। बात तो एक ही है ना, जो जैसा है वैसे ठीक वैसे ही बात किया जाए, उसका औकात वही है।